एक छोटे से रंगीन पाकिस्तानी गांव में अली नामी एक 6 साला लड़का और उसकी बात करने वाली बली दोस्त मीनू स्कूल जाने की तैयारी कर रहे थे। सूरज चमक रहा था और परिंदे गाना गा रहे थे। अचानक उन्हें एक उदास छोटा परिंदा मिला जो अपने घोंसले से बिछड़ गया था। परिंदा जमीन पर बैठा था, इसकी आंखों में आंसू थे। अली और मीनू ने एक दूसरे की तरफ देखा। उन्हें मालूम था कि उन्हें इस छोटे परिंदे की मदद करनी होगी। उन्होंने फैसला किया कि वो इसे इसके घर वापस पहुंचाएंगे। उनका सफर गांव से होता हुआ शुरू हुआ। वो दरख्तों पर चढ़े हर शाख को देखा और हर किसी से परिंदे के घोंसले के बारे में पूछा। मीनू ने अपनी दम हिलाई और अली ने हर जगह देखा। आखिरकार एक ऊंचे दरख्त की सबसे ऊंची शाख पर उन्हें घोंसला मिल गया। परिंदा खुशी से चहचहाता हुआ अपने घर की तरफ उड़ गया। परिंदा अपने खानदान के साथ दोबारा मिलकर बहुत खुश था। अली मुस्कुराया और मीनू खुशी से नाचने लगी। उन्होंने एक अच्छा काम किया था।